दोस्तों अगर ढेर सारी ब्लेडों को मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डालकर पीसा जाए तो क्या ब्लेड पीस पाएंगे? चलो देखते हैं इस वीडियो में। इस खतरनाक एक्सपेरिमेंट को एक्सपेरिमेंट किंग यूट्यूब चैनल वालों ने किया है। दोस्तों सबसे पहले हमने ढेर सारी ब्लेडों को इन छोटी डिब्बियों से निकाला, फिर इन सभी ब्लेडों को मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डाल दिया। इसके बाद मिक्सर को चला दिया। दोस्तों अभी ये देखना बाकी है क्या मिक्सर ब्लेडों को पीस पाएगा या फिर मिक्सर ही खराब हो जाएगी। उससे पहले दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना। ठीक। फाइनली गाइस ग्राइंडर का ढक्कन हटाते ही आप ब्लेडों की हालत देख सकते हैं।